हेलो गाइस, फिर से अभी हमारे पास एक और गाड़ी आई है जिसका मॉडल है 4825। ड्राइवर का रिपोर्ट था कि इसका पीछे टायर के पास से साउंड आ रहा है। तो साउंड आ रहा है तो हम लोगों ने प्रॉब्लम को चेक किया। चेक करने के बाद हमें मिला कि जो पॉपुलर शाफ्ट का जो बोल्ट है वो लूज था। अभी हम आपको वो दिखाते हैं प्रॉब्लम। ये हमारे अजय टेक्नीशियन हैं जो ये सापट बोल्ट टाइट कर रहे हैं। इससे इनका प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया है।